नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास है एसर स्विफ्ट 3। आज देखेंगे इसकी हार्ड ड्राइव, बैटरी और रैम मेमोरी कैसे रिप्लेस करेंगे। चलिए देखते हैं। सबसे पहले हमारे पास चाहिए, क्योंकि इसका फिलिप्स स्क्रू ड्राइवर नहीं है, इसमें स्क्रू फिलिप्स के नहीं लगे हुए, तो हमारे को कुछ ऐसा स्क्रू ड्राइवर चाहिए। ओके, चलिए खोलें इसको। पसंद है तो उसको सब्सक्राइब करें। मैं नॉर्मली यूज़ करता हूँ ये मैग्नेट, ताकि स्क्रू कहीं इधर उधर ना हो। एक्चुअली ये बहुत सिंपल है खोलने के लिए, खाली थोड़े से स्क्रू लगे हुए हैं इसमें। खोलने के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ऐसा है, अगर आपके पास ऐसा नहीं है तो आप कोई प्लास्टिक कार्ड या क्रेडिट कार्ड पुराना वाला एक्सपायर हुआ हुआ वो भी यूज़ कर सकते हैं। इसका मकसद यही है कि लैपटॉप में कोई स्क्रैच ना आ जाए। साइड से आप इसे पकड़ें, देखें आप बताता हूँ, जैसे आप लगाएं और देखिए कितना आसानी से खुल गया। अभी आपको जूम करके दिखाता हूँ इसके अंदर है क्या। तो ये जैसे आप देख सकते हैं, बैटरी ये ऑलरेडी बहुत ज़्यादा ब्लोटेड है। ब्लोटेड मतलब बैलून की तरह ऊपर हुई है, तो इसका मतलब इसका टाइम आ गया चेंज करने का। बैटरी खोलने के लिए इसका कनेक्शन निकाल लेंगे यहाँ से, और इसके भी इसको फिलिप्स स्क्रू ड्राइवर लगेगा। एक सेकेंड, फिलिप्स स्क्रू ड्राइवर ले लेता हूँ। ओके, इसको लगेगा ये फिलिप्स स्क्रू ड्राइवर। दो स्क्रू और ये बैटरी बाहर आ गई। रिप्लेस करने के लिए ओनली वाइस वर्सा हो गया नया बैटरी। और इसको रिप्लेस करें, लगाएं, स्क्रू लगाएं और ये रिप्लेस हो गया। कनेक्शन वापस लगाना है इसका। ओके, ये तो हो गया बैटरी रिप्लेसमेंट का प्रोसीजर। अब ये आपको अगर मेमोरी या हार्ड ड्राइव चेंज करना है, इसमें दो स्लॉट हैं। एक तो इसका SSD है, ये देखें आप SSD, ये हार्ड ड्राइव है SSD, और इसके पास दूसरा भी है। अगर आप नॉर्मल अपना हार्ड ड्राइव लगा सकते हैं इसमें, जो 2.5 इंच का हार्ड ड्राइव, वो भी लगा सकते हैं। अगर आपके पास वो प्रेफर करते हैं, SSD ज़्यादा फास्टर है, तो अच्छा है ये लगाएं आप। लेकिन अगर नहीं है आपके पास तो आप नॉर्मल हार्ड ड्राइव भी लगा सकते हैं। तो SSD को रिप्लेस करने के लिए पहले तो आप ज़रूरी है कि बैटरी को डिस्कनेक्ट करें। ये सारी से निकल गया, बस ऐसे ही है। इसमें दोबारा डाला और स्क्रू लगाया।
ये रेडी हो गया। अभी इसका जो मेमोरी कार्ड है, जो रैम, इसमें DDR3 डलता है। तो DDR3 उसको दिखाने के लिए इसके ऊपर ये कवर है। अगर ये कवर आप इसको ऐसे निकाल देंगे तो आपको रैम विजिबल होगा। तो रैम का आप लैच रिलीज़ करें और दूसरा रैम जस्ट ऐसे ही ऐसे लगा दें, सिंपल। और इसका लैच जो कवर है वापस कर दें, बस इतना सा काम है। बैटरी को वापस लगाएं और रिटर्न द कवर। Pero sa mga tipo mo? चार्ज बस ये आपका मेमोरी अपग्रेड सब